कैसे हो भाई लोग। 1.5 साल हो गए इस चैनल पे कोई वीडियो नहीं आई। आज वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, एकदम जैसा लग रहा है कि फर्स्ट वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। चलो कोई नहीं, चैनल की नई शुरुआत है ये। आज जिस वीडियो पे हम बात करेंगे, जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो है 25,000 में हम कैसे बेस्ट गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे। बेस्ट गेमिंग पीसी से मेरा मतलब है कि आप जो प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो पाएंगे 25,000 में वो सुपर रहेगा। तो सारे कंपोनेंट्स अमेजन पे अवेलेबल होंगे, लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जो हमारा पहला कंपोनेंट है वो है कैबिनेट मैंने चूज किया चिपट्रॉनिक्स X310B मिड टावर गेमिंग कैबिनेट एकदम सिंपल है, अच्छा है, साइड से ट्रांसपेरेंट है, आप इसमें RGB लाइट्स का यूज कर सकते हैं। अमेजन पे ये 1897 में लिस्टेड है। नेक्स्ट जो कंपोनेंट हम बात करेंगे वो है प्रोसेसर मैंने चूज किया है AMD की तरफ से Ryzen 3 2200G। अच्छा प्रोसेसर है, बूस्ट क्लॉक स्पीड इसकी 3.7 गीगाहर्ट्ज की है। सबसे खास बात इस प्रोसेसर की है कि इसमें जो इनबिल्ट ग्राफिक्स कार्ड है वो आपको जो GTX 1030 का डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड है उसकी इक्विवेलेंट की परफॉर्मेंस देता है। ये आपको अमेजन पे 8,075 रुपये में अवेलेबल है। आप इसको अगर ऑफलाइन मार्केट में सर्च करेंगे तो आपको 7,500 तक में मिल जाएगा, या हो सकता है उससे कम के रेट में भी मिल जाए। नेक्स्ट जो कंपोनेंट है जिसकी हम बात करेंगे वो है रैम मैंने चूज की कॉर्सर की तरफ से वेंजेंस 8GB DDR4 LPX 24 मेगाहर्ट्ज की। अच्छी रैम है, 8GB मिनिमम आप लगाइएगा अपने सिस्टम पे। आप चाहे तो 1GB की सिंगल स्टिक लगा सकते हैं या 4GB की डुअल स्टिक लगा सकते हैं। डुअल स्टिक आपको थोड़ी कॉस्टली पड़ेगी पर वो आपके परफॉर्मेंस को इंक्रीज भी करेगी। नेक्स्ट कंपोनेंट जो मैं आपको बता रहा हूँ वो है हार्ड डिस्क मैंने चूज की है वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से WD10EZEX 1TB की। इसका अभी प्राइस है अमेजन पे 3,197, 7200 RPM की हार्ड डिस्क है, अच्छी हार्ड डिस्क है। नेक्स्ट कंपोनेंट जिसकी हम बात करेंगे वो है मदरबोर्ड मैंने चूज किया गीगाबाइट का GA-A320M H2H। ये एक एंट्री लेवल का AM4 सॉकेट बेस्ड मदरबोर्ड है, आप इस पे ओवरक्लॉकिंग नहीं कर सकते। अच्छी बात इसमें यह है कि अभी जो 320M चिपसेट बेस्ड मदरबोर्ड मार्केट में आ रहे हैं सबके बायोस फैक्ट्री से अपडेटेड आ रहे हैं, तो आप इस पे 2200G प्रोसेसर को आसानी से यूज कर सकते हैं, आपको इसमें बायोस अपडेट करने की जरूरत नहीं है। लास्ट कंपोनेंट जिसकी हम बात करेंगे वो है पावर सप्लाई में मैंने चूज किया सर्किल का 400 वाट का CPH698 V12 SMPS। ये आपको अमेजन पे 820 रुपये में मिल जाएगा, मार्केट में हो सकता है ये सस्ते में मिल जाए। मैंने SMPS को इसलिए चूज किया क्योंकि हम अपने बिल्ड में कोई डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड यूज नहीं करें, तो 400 वाट इज इनफ फॉर आवर सिस्टम। तो यही थे हमारे बेसिक कंपोनेंट्स इस बिल्ड के लिए। अमेजन पे इस बिल्ड की टोटल कॉस्ट है 24,400। मार्केट में आप इसे 22,000 to 23,000 के बीच में खरीद सकते हैं। 25,000 के रेंज में ये बिल्ड आपको बेस्ट गेमिंग परफॉर्मेंस देगा। तो बस दोस्तों यही था इस वीडियो में। लाइक कर देना इस वीडियो को, शेयर कर देना भाई। तो चलते हैं भाई लोग, थैंक यू।